नमस्कार दोस्तों, मनी टिप्स में आप सबका स्वागत है। मैं हूं मनीषा आपके साथ। तो आज मैं आपको कुछ घरेलू उपाय और होम रेमेडीज़ बताने जा रही हूं। अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम हो गया है तो आप उसे अपनाकर अपने बच्चे को काफ़ी हद तक आराम दिला सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सर्दियां स्टार्ट हो गई हैं और हम सभी पेरेंट्स को ये टेंशन हो जाती है कि हम अपने बच्चे को सर्दी में कैसे देखभाल करें, हम उसे उसकी कैसे केयर करें कि हम अपने बच्चे को सर्दी जुकाम से दूर रख पाएँ, उसे ठंड से बचा पाएँ। क्योंकि ठंड में सर्दी जुकाम होना एक आम समस्या है, ये कोई गंभीर बीमारी का संकेत नहीं है। लेकिन फिर भी अगर बच्चे को 2 दिन या 3 दिन से ज़्यादा आपको लग रहा है कि बच्चे का सर्दी जुकाम ठीक नहीं हो रहा है या उसे बुखार आ रहा है, तो आप उस केस में डॉक्टर से तुरंत संपर्क करिए। अब आपको सबसे पहले ये बताना चाहती हूँ कि सर्दी जुकाम जो है एक दूसरे से फैलता है। अगर घर में किसी फैमिली मेम्बर को सर्दी जुकाम हो गया है या खांसी आ रही है तो उसे दूसरे भी मेम्बर को हो जाता है। इसी तरह ये बच्चों में भी पाया जाता है। अगर कोई बीमार व्यक्ति बच्चों के सामने बार बार छींक रहा है या उसे गोद में ले रहा है तो उससे बच्चों को भी इन्फेक्शन हो जाता है, क्योंकि ये एक तरह का वायरस है और एक दूसरे में फैलता है। जैसा कि आप जानते होंगे कि सर्दी जुकाम के क्या लक्षण हैं। सर्दी जुकाम में बच्चों को बार बार खांसी आती है या छींक आने लगती है, कुछ बच्चों को तो बुखार भी आने लगता है और बच्चों को सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है। उनकी नाक से बार बार गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है। कभी कभी बच्चों को लगातार खांसी आने लगती है और इसकी वजह से वो दूध भी निकाल देते हैं और ज़्यादातर बच्चों को रात में सोने में परेशानी होती है, वो दूध नहीं पीते हैं। तो आइए, अब मैं आपको कुछ घरेलू उपाय और होम रेमेडीज़ आपसे शेयर करने जा रही हूँ, जो मैं अपने बेटे विहान के लिए भी यूज़ करती हूँ। तो सबसे पहला उपाय ये है कि जब भी आपका बच्चा दिन में या रात में सोता है तो आप गुनगुने तेल से उसके पैरों के तलवों में मालिश करिए और उसके सिर पे ज़रूर रखिए, क्योंकि सरसों का जो तेल होता है वो सर्दी जुकाम को एब्जॉर्ब कर लेता है और बच्चे को काफ़ी आराम देता है। दूसरा उपाय मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि जब भी बच्चा रात में या दिन में सोता है, सिर के ऊपर बीच में आप सरसों का तेल रखिए और अजवाइन को तवे पर गरम कर लीजिए। उसको इतनी अच्छे से पीस लीजिए कि उसका पाउडर बन जाए और उसको एक डिब्बे में रख लीजिए। जब सिर पे आपने तेल रख दिया, उसके ऊपर उस अजवाइन के पाउडर को रखिए गोल गोल सिर के बिल्कुल बीच में। और ये आपको प्रोसेस तब करना जब बच्चा गहरी नींद में है, क्योंकि अगर बच्चे जग जाते हैं तो उसको फैला देते हैं हाथ से और कभी कभी वो आँख में भी चला जाता है, जिससे कि बच्चे रोने लगते हैं। सरसों का तेल और अजवाइन से भी बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। सर्दी जुकाम को दूर करने में भी ये सहायक होता है। तीसरा उपाय मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि आप सरसों को तेल को एक बाउल में गरम करिए, उसमें 3 से 4 कलियाँ लहसुन की डालिए, 1 चम्मच मेथी डालिए, 1 चम्मच अजवाइन डालिए। जब वो अच्छे से बॉयल हो जाए उसको छान लीजिए, एक शीशी में रख लीजिए। जब भी आप बच्चे की मालिश करती हैं उस तेल से मालिश करिए। ये तेल बच्चों को बहुत आराम देता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है और ये सर्दी जुकाम को भी काफ़ी हद तक दूर कर देता है। जब भी आप बच्चे को नहलाइए, गुनगुने पानी से नहलाइए। गुनगुने पानी से नहलाने से बच्चे को शरीर को काफ़ी गर्माहट मिलती है, बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। जब भी आप नहलाए पानी को चेक कर लें कि पानी कहीं ज़्यादा तेज़ गर्म तो नहीं है। और आप एक ये भी उपाय कर सकती हैं कि बच्चे को दिन में 3 से 4 बार 1-1 चम्मच शहद पिलाइए। शहद भी सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो ये है मेरे कुछ खास टिप्स और घरेलू उपाय जो मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दूसरे पेरेंट्स के साथ शेयर करिए। थैंक यू सो मच।